ઇએસઆઈસી કાયદા અંગે ગુજરાત રીજનલ ડાયરેક્ટર હેમંતકુમાર પાંડે રાજકોટની મુલાકાતે હતા ત્યારે તેઓએ શ્રમ કાયદા થયેલા સુધારા અંગે ઉદ્યોગકારોને જાણકારી આપી હતી વધુમાં તેમણે જણાવ્યું હતું કે ગુજરાતમાં અત્યાર સુધી મેડિકલ અને એજ્યુકેશન સંસ્થાઓ કવર ન થતી પરંતુ હવે તે પણ કવર થવા લાગશે

इस पूरे पीरियड में उसको कवरेज है और ये जो वर्कर होता है अगर एक्सीडेंट के कारण वो अपंग हो जाता है तो मेडिकल बोर्ड के द्वारा उसकी अपंगता की जांच कराई जाती है और जितनी प्रतिशत अपंगता होती है यानी लॉस ऑफ अर्निंग कैपेसिटी जितना होता है ईएसआईसी था उम्र उस वर्कर को उतना पेंशन देती है इसी कारण से अपने सारे कर्मचारी को सारे वर्कर को ईएसआई में रजिस्टर नहीं कर पाए थे उनके लिए भी एक बहुत अच्छा मौका है कि इकतीस दिसंबर के पहले ईएसआई में अपने सारे वर्कर को रजिस्टर करे जो लोग इक्कीस हजार से ज्यादा भी आज के दिन में टोटल सैलरी ले रहे हैं टोटल उनके रिमोनोरेशन है वो भी ई के दायरे में आ सकते हैं